दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल देखा परखा में। आज मैं आपको बताऊंगा कि एक एलईडी सर्किट में फॉल्ट हो जाता है लाइट तेज़ होने के कारण, तो उसे कैसे ठीक किया जाए, ये बातें मैं आपको बताऊंगा। चलो देखते हैं इस एलईडी सर्किट में क्या फॉल्ट है। पीछे की साइड देखें तो ये देखो, तेज़ लाइट आने के कारण ना इनके प्रिंट यहाँ का प्रिंट और यहाँ का प्रिंट नहीं मिल रहा है। जूम करके दिखाऊंगा मैं आपको। ये देखो, यहाँ का और यहाँ का ये प्रिंट नहीं मिल पा रहा है। तो यहाँ से हम यहाँ की वायरिंग यहाँ पर डायरेक्ट करेंगे तो वहाँ से पूरा सप्लाई कंप्लीट हो जाएगी। और ये है, यहाँ की वायरिंग यहाँ कर देंगे। ये जहाँ ये दिख रहा है आपको कॉपर का तार, ये ऊपर आ गया है, इसमें हम वायरिंग कर देंगे यहाँ से यहाँ तक। और दूसरी बात, हम चेक करेंगे मल्टीमीटर से। मल्टीमीटर से चेक करेंगे तो ये इनके डायोड ख़राब हैं। ये देखो, अगर चेक करते हैं तो ये दोनों तरफ से बीप बोल रहा है। अगर सही होता तो ये एक तरफ से बीप बोलता। ये देखिए, तो हम इसके डायोड चेंज कर देंगे चारों, और ये सप्लाई वो कर देंगे इसे कंप्लीट, तो ये ठीक हो जाएगा सर्किट। दोस्तों, हम इसका डायोड चेंज कर रहे हैं। पेस्ट लगा के काईएस के डायोड निकाल देते हैं पहले, एक एक करके। देखिए, आराम से कीजिए, हाथ बात नहीं जल जाए। देखो दोस्तों, हमने इसके डायोड चेंज कर दिए हैं चारों, ठीक है। अब हम इनकी सोल्डिंग करते हैं। पलटेंगे, हाथ लगा लेंगे पीछे ताकि ये नीचे को नहीं निकले। सोल्डिंग करेंगे। थोड़ा पेस्ट लगा लो जिससे अच्छे से सोल्ड हो जाए। ठीक है, जो बाहर है ऊपर से उन्हें कट कर देंगे। ये कट हो गए। अब जो देखेंगे हम, जो सोल्डिंग है यहाँ पर हम वायरिंग करेंगे। ये पॉइंट जो इनके नहीं मिल रहे हैं, यहाँ पर इनकी वायरिंग करेंगे। ये देखिए, अब पलट के दिखाएंगे हम कि यहाँ पे हमने जो वायरिंग जो शॉर्ट हो गई थी, हमने वहाँ पे वायर लगा दिया है एक यहाँ पर, और यहाँ पर ये शॉर्टिंग है। अब ये फ्यूज की हम फ्यूज मिला देंगे, यहाँ पे भी एक तार लगा देंगे। जो एक्स्ट्रा वायर है उसे काट देंगे।
कट कर। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपने एलईडी टीवी की सर्किट ठीक कर सकते हैं। और हम चेक कर लेते हैं कि सप्लाई बराबर जा रही है या नहीं। ठीक है, ओके सब। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और बराबर में बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए। थैंक यू दोस्तों।